क्या दिक्कत हो रही है आपको? हमें दिक्कत यही हो रहा है कि हमारे कुछ दिनों से इसे बैक साइड में हमारा पेन हो रहा है, पीठ के टाइम में, और उसी की वजह से हमारे कुछ दिन में जैसे एक साल के करीब में होने वाला है, और हमारे लेफ्ट साइड में पैर और दोनों हाथ और गर्दन में हमारे अंदरूनी दर्द हो रहा है, और इसी के परामर्श के लिए हम आपसे संपर्क करना चाहते हैं। और इसको उपाय मतलब कोई ऐसा मतलब हमें स्पष्ट कीजिए कि मतलब हमें फ्यूचर तक कोई प्रॉब्लम ना आए, इसलिए हम आपसे संपर्क किए। फाइनली आपको कमर में दर्द रहता है? जी जी, ऊपर की तरफ? जी ठीक है जी, थोड़ा सा ऊपर की तरफ, और लेफ्ट साइड में जी, अपर लिम्ब में, हाथ में और पैर में दोनों तरफ दर्द आता है, और गर्दन में आता है, लेफ्ट साइड ही रहता है। ठीक है, ये लगभग 1 साल हो गया आपको दर्द होते हुए। ठीक है ठीक है, हम लोग कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट देंगे, फिर उसके बाद देखेंगे दर्द कैसा है। ठीक है, और तो कोई दिक्कत नहीं है इसके साथ? इसके अलावा कोई प्रॉब्लम नहीं। काफी आपका नाम सुने थे, इसलिए हम आपसे कांटेक्ट में आए हैं, तो आपका प्रचार भी हुआ है हमारे क्षेत्र में, इसलिए हमें जल्द से जल्द हम सोचे कि जुड़ना चाहिए, क्योंकि अंदरूनी घाव के लिए और ये वाले हिस्से में दर्द होता है? जी, थोड़ा सा आगे आ जाओ। ये वाले हिस्से में दर्द होता है, ठीक है, ये वाला हिस्से। ये पूरा हिप में भी आता है दर्द यहाँ पे? हाँ हाँ आता है। हाँ। ठीक है, हम लोग इसको अब पूरे ये पैर में ऐसे होके पूरा ये दर्द जाता है? जी हाँ, ऐसे होता है पूरा दर्द जाता है। और ये वाला हिस्सा भी दर्द होता है, हाथ में भी पूरा आता है, हाथ में भी पूरा दर्द आता है। ठीक है, चलो मेरी तरफ करवट लीजिए आपने, छोड़ेंगे, मुंह खोलिए, मुंह खोलिए, उधर की तरफ करवट लेंगे, फिर छोड़ेंगे, सीधा हो जाइए आप, क्या हुआ? कमर तक खिंचाव है? सर उधर करके इनका पैर भी छोटा बड़ा थोड़ा है। ठीक है, आगे थोड़ा आगे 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 खड़ा हो जाइए, इनका देखेंगे तो ये जरा छोड़िए, आप जरा छोड़िए, देखेंगे ना कितना डिफरेंस है इनका। ठीक है ठीक है, इनका नाभि भी जो है वो भी डिस्प्लेसमेंट हुआ है, ऐसा मुझे लग रहा है। ठीक है, और जो ये देखेंगे ना, ये मीडियल मैल्यूलस, इनका मीडियल मैल्यूलस भी काफी डिस्टर्ब है, और ऐसे भी देखेंगे तो यही पैर छोटा लग रहा है। ठीक है, लेफ्ट बेल्ट बड़ा लग रहा है, नहीं राइट बड़ा लग रहा है और लेफ्ट छोटा लग रहा है। ठीक है, इतना डिफरेंस है। अभी हम लोग इसका एंकल जो डिस्फंक्शन है उसको करेक्ट करेंगे। छोड़ेंगे छोड़ेंगे, ऊपर हो जाइए, और आ गया ना इसमें, नीचे आ जाइए। शरीर ढीला,
दोबारा सेट करना। चलो ठीक है, अब लेटिए एक बार सही करके लेटिए। अब आ जाइए, इनका देखेंगे पैर, पैर बिल्कुल सीधा बराबर हो गया है। मीडियल मैल्यूलस भी बड़ा था, ये बिल्कुल सही हो गया है। इनका जो हम लिम्ब लेंथ वो किए हैं, आ जाइए खड़ा होकर दिखा दीजिए। देख रहे ये पूरी तरह से बराबर आ रहा है, पूरी तरह से बराबर आ रहा है ना। इसको भी ऐसे देखने पे भी छोटा बड़ा हो रहा था, बिल्कुल परफेक्ट हो रहा है। ठीक है, आ जाइए नीचे, चल के आइए थोड़ा सा वहां से चल के आइए, मुझे दिखा दीजिए। एक दो बार चलिए, चलिए एक दो बार आइए, चल के आइए, जाइए। जो दर्द हो रहा था आपको, जो दर्द हो रहा था उसमें कैसा लग रहा है? काफी रिलैक्स हमें महसूस हो रहा है अंदर से, काफी रिलैक्स लग रहा है। काफी बहुत ज्यादा रिलैक्स हो रहा है। फर्स्ट टाइम आए बट बहुत ज्यादा अभी किसी तरह का आपको मेडिसिन या इंजेक्शन तो नहीं दिया गया है? नहीं, कोई प्रकार अभी नहीं, कुछ नहीं किया है? फिजिकली आप एक्टिविटी दिखाए हैं तो ऐसा अभी तत्काल में हमारे अंदर बहुत ज्यादा मूवमेंट आया है। मतलब ऐसा लग रहा है शरीर जकड़ा हुआ था, खुल गया, लाइट बहुत लाइट सा लग रहा है, बहुत ज्यादा। समझ लीजिए कि अब कहना, अब झुक के बोल रहे थे, झुकने पे दर्द हो रहा था, अब झुक के देखिए, नहीं उस प्रकार का पहले जैसा कोई मोमेंट नहीं है, पहले जैसा दर्द नहीं है, पहले जैसा दर्द किसी प्रकार का नहीं है, अब उस तरह हो रहा है। हमें लग रहा है कि इसी टाइम हमें, इसी दिन का हमें इंतजार था कि हम आपसे मिले। बहुत काफी अच्छा हमें फील हुआ। थैंक यू डॉक्टर साहब। चलिए ठीक है, और कुछ है? नहीं, उसके बाद कर रहे हैं, लगा रहे हैं, ठीक है। बाकी आपका पहले से काफी बेटर लग रहा आपका है। हम लोग बहुत- कितने मिनट का अभी आपको सेशन दिए है? कायरोप्रैक्टिक जो सेशन दिए हैं, कितने मिनट का दिए हैं अभी? वही 10 मिनट का बस होने होगा। 10 मिनट का होगा। 10 मिनट में 10 मिनट में शरीर में ऐसा लग रहा है कि बहुत अच्छी एनर्जी आ गई, पूरे एनर्जी और बाकी सारी चीजों से जकड़न से हमें बाकी बहुत मुक्ति ज्यादा मिली। रिलैक्स मिला, बहुत ज्यादा रिलैक्स। बहुत समझ लीजिए, और भी 2-4 सेशन आ जाएंगे, बिल्कुल जी, चला जाएगा। जी। ठीक है, बहुत